सच बताना, आपने कभी इस तरह का पक्षी देखा है? देखा हो तो एक बार कमेंट करें। बहुत ही दुर्लभ पक्षी है ये। अपने आप को एक पुष्प के रूप में कर लेता है ताकि कोई पहचान ना सके। अगर किसी ने देखा हो तो कमेंट करें। देखो किस तरीके से इसने अपने आप को क्या एंगल दे दिया, अलग ही टाइप का एंगल हो गया। कोई पहचान ही नहीं सकता कि एक पक्षी हो सकता है।